Here are the direct point-wise revision of 4th of April Current Affairs M1. मेजर ध्यानचंद लाइफटाइम अचीवमेंट पुरस्कार 2003 से सम्मानित किया गया। महान क्रिकेटर MS धोनी। अशोक कुमार भारत का पहला त्रिसेवा सामान्य रक्षा स्टेशन किस शहर को बनाए जाने की घोषणा हुई? मुंबई 3। मियामी ओपन 2004 के पुरुष युगल का खिताब किसने जीता? रोहन बोपन्ना और मैट एब्डेन। 4। T20 क्रिकेट में विकेट के पीछे 3 शिकार पूरा करने वाले दुनिया के पहले विकेट कीपर कौन बने? क्रिकेट के माहिर महेंद्र सिंह धोनी। विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? 2 अप्रैल। चीन ने अरुणाचल प्रदेश में कितने स्थानों के नाम बदलने की घोषणा की? 307। कौन सा देश आंशिक रूप से यूरोप के शेंगेन क्षेत्र में शामिल हुआ? बुल्गारिया, रोमानिया, ओन। ATP रैंकिंग में दुनिया के सबसे उम्रदराज नंबर 1 खिलाड़ी